भीतेज रेसिपी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं इंडो चाइनीज रेसिपी चना चिली। इसके लिए हमने 1 कटोरी काबुली चने को रात भर पानी में भिगो के रखा था और सुबह इसे हमने कुकर में उबाल लिया है। अब इसमें हाफ टेबल स्पून चिली सॉस, हाफ टेबल स्पून टोमेटो सॉस, 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून विनेगर, 1 टीस्पून या स्वादानुसार नमक, 1 टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालें और अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसमें 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालें और अच्छी तरह से मिक्स करें। अब एक कढ़ाई में तेल गरम करें और तेल गरम होने पर इसे कुरकुरा होने तक तल लें। अब एक पैन में तेल गरम करें। तेल गरम होने पर इसमें हाफ टेबल स्पून लहसुन को बारीक काट कर डालें। 1 मिनट तक इसे धीमी आंच पर भूनें। 2 से 3 हरी मिर्च को बारीक काट कर डालें। लहसुन को गुलाबी होने दें। अब इसमें 1 प्याज काट कर डालें। हमने प्याज को 4 टुकड़ों में काट लिया और उसकी सारी परत अलग कर ली है। 1 टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट डालें और 1 मिनट तक भून लें। अब इसमें 1 टेबलस्पून बारीक कटा गाजर डालें। 1 शिमला मिर्च को चौकोर टुकड़ों में काट कर डालें और 2 मिनट तक भून लें। अब इसमें 1 टीस्पून चिली सॉस, हाफ टेबलस्पून टोमेटो सॉस, 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून शेजवान सॉस डालें और अच्छी तरह से मिक्स करें। 2 मिनट तक इसे पकने दें। अब एक कटोरी में 1.5 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर लें और थोड़ा पानी मिलाकर उसे पतला कर लें। अब इसमें मिलाएं और मिक्स करें। आधा कप पानी मिलाएं और ग्रेवी गाढ़ी होने तक इसे उबलने दें। अब तले हुए काबुली चने इसमें मिलाएं और अच्छी तरह से मिक्स करें। अब इसे 2 मिनट तक पकने दें। 1 टेबलस्पून हरे प्याज को बारीक काट कर मिलाएं। लीजिए, स्वादिष्ट इंडो चाइनीज रेसिपी चना चिली तैयार है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और भी कई इंटरेस्टिंग रेसिपीज पढ़ने के लिए विजिट करें हमारा रेसिपी ब्लॉग कीर्ति भीतेज रेसिपी। तो आज्ञा दें, नमस्कार।